हेलो फ्रेंड्स, अनीता किचन रूम में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम सर्दी खांसी जुकाम से आराम मिले ऐसी घरेलू रेसिपी लेके आए हैं। आइए सामान देख लेते हैं। 5 लौंग, 1 चम्मच सौंठ पाउडर, 1 चम्मच मिश्री, 1 चम्मच सौंफ, 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर। फ्रेंड्स, हमें लौंग के फूल निकाल देने हैं, ये ऊपर का हिस्सा, और इन्हें बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में कर लेना है। हमें लौंग को इस तरीके से बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में कर लेना है, दूर दूरा। एक कटोरी में काली मिर्च, लौंग, सौंठ पाउडर, सौंफ, इन्हें हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। ये हमने इन्हें अच्छे से मिक्स कर लिया। फ्रेंड्स, इसको आप रात को सोते समय थोड़ा सा, करीब 3 चुटकी इतना, 1/4 चम्मच इसमें मिश्री के करीब 4 से 5 दाने, इन्हें मिक्स करके खा लीजिए। इससे आपकी सर्दी खांसी जुकाम में आपको काफ़ी आराम मिलेगा। फ्रेंड्स, इन्हें खाने के बाद आपको ठंडा कुछ भी खाना पीना नहीं है। 2 घंटे तक बिल्कुल भी आप कुछ भी ठंडा ना खाएं ना पिएं। फ्रेंड, इसी का दूसरा तरीका भी है। हमने यहाँ पे 2 चम्मच गुनगुना दूध लिया है। आप इसी तरीके से पाउडर बना के और दूध में मिक्स कर लें। गुनगुना दूध ही हमें लेना है फ्रेंड्स, और इसे मिक्स करके तुरंत इसको पी लीजिए। और फ्रेंड, इनको भी पीने के बाद आपको 2 घंटे तक कुछ भी ठंडा खाना नहीं है ना पीना है। फ्रेंड्स, इसी का तीसरा तरीका है कि अगर आपको पाउडर नहीं बनाना है तो आप यहाँ पे हमने 2 काली मिर्च, 1 लौंग, थोड़ा सा अदरक को कद्दूकस कर लिया है, सौंफ 1/4 चम्मच, मिश्री के 8 से 9 दाने, इन्हें मिक्स करके आप इसे इसी तरीके से खा लीजिए। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फ्रेंड्स, इसे खाने के बाद आप कुछ भी 2 घंटे तक ठंडा या ना कुछ खाइएगा ना पीजिएगा।